मान लें पहली शिफ्ट में एब्सेंट रह गए, हाँ। उनका और जो प्रेजेंट है दोनों का आएगा। अभी इन्होंने डेट नहीं दी है पहली शिफ्ट का, ना इन्हें वेन्यू का नाम लिखा है भाई, मतलब यही है। अगर वेन्यू का नहीं लिखा तो पूरे सेंटर का। और ये वेबसाइट पे चंडीगढ़ पे भाई ये है आरआरबी चंडीगढ़ की वेबसाइट पे, लेकिन इसमें चेयरपर्सन की जो साइन है आरआरबी के चेयरपर्सन की साइन है, तो इसमें ये कहीं नहीं लिखा हुआ भाई सिर्फ चंडीगढ़ जोन का कैंसिल हुआ है। तो इसमें देखना पता ये समझ आ रहा है भाई पूरी जहाँ भी ये कंडक्ट हुआ है तो सबका ही हुआ कैंसिल हुआ भाई। फर्स्ट शिफ्ट वाला का सबका कैंसिल हुआ भाई। हाँ। और सेकंड और थर्ड शिफ्ट जो बाकी है वो चलते रहेंगे भाई। इसमें सिर्फ फर्स्ट का सेकंड का कोई मेंशन नहीं कर रखा है, सेकंड थर्ड नोटिस दिखाया है इन्होंने। हमने कहा भाई सेकंड थर्ड और फोर्थ का जिस तरह शेड्यूल था ना उसी तरह हो जाएगा। चल ठीक है भाई। बात यह है कि भाई फर्स्ट शिफ्ट का भाई ऑप्शन नोटिस सेकंड वाले तो एंट्री भी कर रहे हैं भाई। एंट्री करना है, सेकंड वाले सारे जो भी खड़े दिखा रहे हो।